कुंति कहती है हे कृष्ण मेरे जीवन में जितने भी कष्ट थे ना मेरा कृष्ट मेरे साथ था ना मुझे वो कष्ट नहीं लगे और तू जानने की बात करता है ना तो लगता है मेरे प्राण निकल जाएंगे कृष्ण मैं सब कुछ सेहन कर शक्ती हूँ लेकिन कृष्ट की जुदाई नहीं लेकिन भुआ अपने माता पिता के पास तो जाना पड़ेगा ना भुआ कहती है कनया आज मैंने तुम्हें पहचान लिया तो कोई साधार नहीं है तो साक्षात ब्रम्य है कृष्ण कहते हैं देख लो ये बुआ जो है न मुझे भगवान बता रही है देख लो भीया चलो मैं ठीक है भगवान हो बुआ जो चाहिए मांग लो क्या चाहिए सब लोगों ने सब कुछ मांगा जब कुंती का नंबर आया जब कुंती का नंबर आया भुआ तुम भी कुछ मांगो तो कुंती का कहती है भिपदह शंतुना शस्वत तत्र तत्र जगत गुरो भवतो दर्शनम यच्याद पुनर भवदर्शनम ये कृष्णे मुझे तुम विपत्ती ते विपत्ती देदो मुझे तुम दुख पे दुख देदो मुझे तुम कष्ट पे कष्ट देदो ऐसा मुझे सुक नहीं चाहिए सुक के माते सिल पड़े जो हरी हरदें से जाय बलि हरी वा दुख की जो पल पल नाम जपा मुझे तो वो दुख दे दो, मुझे तो बिपत्ती दे दो का नहीं अजब तुम मेरे साथ थे ना तो उश्य मैं वो बिपत्ती बिपत्ती नहीं लगी वो मुझे सुख लगते थे क्यों? सुख के माते सिल पड़े जो हरी रिदें से जाई बली हरी वा दुख की जो पल पल नाम जपा भेक नहीं मैं तो दुख को दुख कभी ने मानती हूँ जिसमें तुम्हारी याद बनी रहे भगवान कहते हैं बुआ तुमने जीवन में दुख के सिबा पाया क्या है? देखो कुंती के चिरित्र में आप देखो पूरे जीवन उसे दुख ही दुख मिला है और जब दुख ही दुख मिला है वगवान बोले मेरे पास तो दुख नहीं है बुआ मैं तो आनंद शागर हूँ मेरे यहाँ दुख नहीं है दुख कौन प्राप्त करते हैं? दुख तो अपने कर्व अनुसार लोग प्राप्त करते हैं जैसी करनी वैसी भरनी कर्मना जाते जन्दुर कर्मडवे विलियते सुखम दोखम वयम चेमा कर्मडवे विपध्यते सुख और दुक तो हमारे कर्म के है हम जैसा कर्म करेंगे वैसा ही तो मिल होगा ना अब बोया पेन बबुल का तो आम कहां से होई यदि हम बेन बवूल का बोते हैं तो आम कैसे फ़लेगा तो अपने कर्म को अपने आच्रन को अपने बेवहार को सुधार लो बस हम ये नहीं कहते कि आप पूरे दिन सेवा करो भगवान की पूरे दिन पूजा करो बिल्कुल नहीं बस जब आपके मने में हो भगवान के किर्टन करने का आप कोई भी कारे कर रही हो उसी समय आप लग जाओ सेवा में कि हे गोविंद ये तुम्हारी सेवा है हे कृष्ण तुम्हारी सेवा है वही तुम्हारी भक्ती है वही तुम्हारी सेवा है तुम्हारी सेबा भी हो जाएगी तुम्हारी भक्ती भी हो जाएगी